घबराना मत, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। नेज़ुको, छोड़ दो, उंगलियां कट जाएंगी। जैसे ये सारा धुआं साफ हो जाएगा उन्हें ठिकाने लगा देंगे। नेज़ुको, वो आ रहे हैं, जल्दी निकलना होगा। ये लाल हो गई है, इसने भी रंग बदल लिया है। एक ही सपना था, डीमंस का खात्मा और इंसानियत की हिफाजत। जीतना ही है उन सब के लिए। इसमें मुझे उसकी झलक दिखाई दे रही है। बाबूजी,